दोस्तों, आपने अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बारे में तो बहुत सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर यह जंगल कैसे बना? चलिए जानते हैं। दोस्तों, यह बात है जौरासिक टाइम की, जब पृथ्वी पर डायनासोरों का राज हुआ करता था और अमेज़न रेन फॉरेस्ट की जगह पर एक नॉर्मल फॉरेस्ट हुआ करता था, क्योंकि बहुत से शाकाहारी डायनासोर अपनी हैवी डाइट की वजह से इस जंगल को फैलने नहीं दिया करते थे। लेकिन जब पृथ्वी पर उल्का पिंड गिरा तो उस समय डायनासोर के साथ साथ पूरी सृष्टि का अंत हो गया था। फिर जब हजारों साल बाद नई जीवन की शुरुआत हुई और इन सभी जीवन में से एक जीवन था अमेज़न जंगल का। हाँ दोस्तों, इस बार अमेज़न जंगल तो था, लेकिन उसे खाने वाला कोई डायनासोर नहीं बचा था और यह जंगल बिना रोक टोक के हजारों साल तक ऐसे ही बढ़ता रहा और हजारों साल बाद जन्म हुआ एक बहुत बड़े विशाल जंगल का, जिसे आज हम अमेज़न रेन फॉरेस्ट के नाम से जानते हैं।